लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल हलचल इंडिया को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड यस, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ बनिस कक्कर, आप देख रहे हैं हलचल इंडिया। साल 2020 हम सभी के लिए बहुत ही ज्यादा उतार चढ़ाव लेकर आया, जिसकी वजह रही कोरोना महामारी। इस कोरोना महामारी ने सभी के काम बंद कर दिए, सभी को अपने अपने घरों में रहना पड़ा और सबसे बड़ी बात, इस कोरोना महामारी की वजह से पूरे देश में लॉकडाउन लगा, जिसमें ट्रेनों का संचालन भी बंद कर दिया गया। और जब इस कोरोना महामारी से कुछ हद तक राहत मिलने के बाद ट्रेनों का संचालन फिर से शुरू हुआ, मगर अब किसान आंदोलन और कोहरे के कारण हरियाणा और पंजाब में रेल ट्रैफिक बुरी तरह से प्रभावित हुआ। भारतीय रेलवे ने कई ट्रेनों को निरस्त भी कर दिया है। इसके अलावा कई ट्रेनों को आंशिक रूप से कैंसिल किया गया है। साथ ही साथ रेलवे ने कुछ ट्रेनों का रूट भी डाइवर्ट कर दिया। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से यह जानकारी देने जा रहे हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जिससे आपको नए साल पर कोई परेशानी ना हो। अगर आप नए साल में ट्रेन से सफ़र करने वाले हैं तो एक बार आप अपनी ट्रेन का स्टेटस जरूर चेक कर लें, जिससे आपको यात्रा से पहले परेशानी ना हो पाए। अब सवाल उठता है कि आप अपने ट्रेन का स्टेटस कैसे चेक करेंगे। तो चलिए हम आपको अपने इस वीडियो के माध्यम से बताते हैं कि आप अपने ट्रेन का स्टेटस स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक करेंगे। सबसे पहले जिस ट्रेन से आप सफ़र करने वाले हैं उस ट्रेन का स्टेटस चेक करने के लिए आपको 919811119332 पर अपना PNR नंबर लिखकर व्हाट्सएप करना होगा, जिसके बाद आपको तुरंत ही आपकी ट्रेन के बारे में जानकारियां मिलनी शुरू हो जाएंगी। इस सर्विस की शुरुआत रेलोफाई ने की है, जिससे आप आसानी से रियल टाइम PNR स्टेटस और ट्रेन यात्रा से जुड़ी सारी जानकारी आप अपने मोबाइल पर हासिल कर सकेंगे। इसका स्टेप बाय स्टेप तरीका क्या है वो भी हम आपको बताते हैं। पहला स्टेप है, आप अपने स्मार्टफोन में नंबर 919888119332 को सेव करें। ये नंबर रेलोफाई की इंक्वायरी नंबर है। इसके बाद दूसरा स्टेप है, आपको अपना व्हाट्सएप ओपन करना होगा और न्यू मैसेज बटन पर क्लिक कर रेलोफाई के नंबर को ओपन करें। थर्ड स्टेप है, अपना 10 डिजिट का PNR नंबर लिखें और उसे व्हाट्सएप पर भेज दें, जिसके बाद आपको तुरंत ही आपके ट्रेन से जुड़ी हर जानकारी आपके स्मार्टफोन में मिलने लगेगी, जिससे आप सफ़र करने वाले हैं उस ट्रेन का स्टेटस जानने के लिए आपको अपना PNR नंबर लिखकर व्हाट्सएप करना होगा, जिसके तुरंत बाद से ही आपकी ट्रेन के बारे में आपको जानकारियां मिलनी शुरू हो जाएंगी। खबरों का सिलसिला ही जारी रहेगा, देखते रहिए हलचल।